अरे यार गाइस, आज मैं ट्रैक्टर चला रहा था, तभी अचानक से मेरा ट्रैक्टर मेरे हाथ से छूट के बच्चे के हाथ में चला जाता है और बच्चा बोलता है इसका पावर टेस्ट करें। फिर गाइस मैं भी रेडी हो जाता हूँ, ट्रैक्टर तो काफी अच्छा है, चलो गाइस इसका पावर टेस्ट करते हैं। इसलिए मैं बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक के कैन लेके आ गया और इसके ऊपर रख के चला देंगे। तो मैंने 2 कैन रख दिए, वो तो उनको इजीली से लेके चला गया। चलो गाइस मैंने 2 कैन और इसके ऊपर रख दिए, ये 4 कैन को इजीली से लेके चला गया। फिर गाइस फाइनल में इस तीनों कैन को इसके ऊपर रख देते हैं। लेकिन नहीं गाइस, उससे भी अगर चलाने से भी लग रहा है वीडियो में नहीं हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब करोगे तभी चलाऊंगा। कर दिया, चलो ठीक है। अरे बाप रे, इस ट्रैक्टर का तो टट्टी निकल गया।